ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ ପେଣ୍ଟ, ରାଇଟର ଏବଂ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍‌ର ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଗଲ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ଓପନ୍ ଅଫିସ୍ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ପୂର୍ବରୁ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ବେସିକ୍ ଭାଗ ବିଷୟରେ ଶିଖିଯାଇଛ। କ'ଣ ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କର ମନେ ଅଛି କି ତୁମେ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଥିଲ? ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲବାର୍ ଏବଂ ମେନୁ ବାର୍‌ର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ, ଯେମିତିକି ଫାଇଲ୍ ମେନୁ, ଏଡିଟ୍ ମେନୁ, ଭ୍ୟୁ ମେନୁ, ଇନସର୍ଟ ମେନୁ, ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁ, ଟୁଲ୍ସ ମେନୁ, ଡାଟା ମେନୁ ଏବଂ ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଏହା ବ୍ୟତୀତ ତୁମେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଫର୍ମୁଲା ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ ଏବଂ ଏହା ସହିତ ତୁମେ ସେହିଗୁଡ଼ିକୁ କେମିତି ଏବଂ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ ତାହା ମଧ୍ୟ ଜାଣିଥିଲ। କ'ଣ ତୁମମାନଙ୍କର ମନେ ଅଛି କି ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ କେଉଁ ସବୁ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ? ତୁମେ ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଯେଉଁ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ ତାହା ହେଉଛି ଏଚ୍ ଲୁକ୍ଅପ୍, ଭି ଲୁକ୍ଅପ୍, ସମ୍, କନକାଟନେଟ୍, ଇଫ୍, ସ୍କ୍ୱେୟାର, ପାୱାର ଇତ୍ୟାଦି। ତେବେ ଆସ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ଆମେ ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲବାର୍‌ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲବାର୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ଡାଟାକୁ ଫର୍ମାଟିଂ କରିପାରିବ। ଏହାର ଅର୍ଥ ଏହା ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ଯାହା ସବୁ ଟାଇପ୍ କରିଥିବ ସେଥିରେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଡିଜାଇନ୍ ଦେଇପାରିବ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ତୁମେ ଲେଖାର ଷ୍ଟାଇଲ୍‌କୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ, ଟେକ୍ସଟ୍ ଏବଂ ନମ୍ବରର କଲର୍‌କୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ ଏବଂ ସେଲ୍‌ଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟାକ୍‌ଗ୍ରାଉଣ୍ଡକୁ ହାଇଲାଇଟ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ରେ ଯେତେବେଳେ ତୁମକୁ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍‌ରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍‌କୁ ଯିବା ପାଇଁ ହେବ ତୁମେ ତାହା କେମିତି କରିବ? ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ରେ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍‌ରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍‌କୁ ଯିବା ପାଇଁ ତୁମେ ତୁମର କୀବୋର୍ଡ଼ର ଏରୋ କୀଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ କିମ୍ବା ତୁମେ ତୁମର ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ଼୍‌ର ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ଯେକୌଣସି ମାଧ୍ୟମରେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ଫାଇଲ୍‌କୁ ଓପନ୍ କର। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍‌ରେ ତୁମେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲବାର୍‌ର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ଏବଂ ତାହାର ବ୍ୟବହାର କେମିତି କରାଯାଏ ତାହା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ନ୍ୟୁ, ଓପନ୍, ସେଭ୍, ହାଇପର୍ ଲିଙ୍କ୍, ସର୍ଟ ଏସେଣ୍ଡିଂ, ସର୍ଟ ଡିସେଣ୍ଡିଂ, ଫଙ୍କସନ୍, ଡାଟା ସୋର୍ସେସ୍ ଇତ୍ୟାଦି ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ଏବଂ ଏହା ବ୍ୟତୀତ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ ମଧ୍ୟ କରିବ ଯାହା ତୁମେ ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଶିଖିଥିଲ। କ'ଣ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଫାଇଲ୍‌କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ କି? ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ କ୍ୟାଲ୍କ କିମ୍ବା ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍‌ର ଫାଇଲ୍‌କୁ କେମିତି ଓପନ୍ କରାଯାଏ ଶିଖ। ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ କିମ୍ବା କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍‌କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍‌କୁ ୱିଣ୍ଡୋ ମେନୁ ପାଖକୁ ନେଇକି ଯାଅ, ଯାହାକି ବାମ ପାଖ ତଳେ ଅଛି।
एवं गोटे थर क्लिक कर जो भाई वीडियो रे देखी पार छो। या परे ओपन ऑफिस ओपन करिबा पई ऑल प्रोग्राम ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। तापर ओपन ऑफिस ऊपर गोटे थर क्लिक कर। एबे ओपन ऑफिस कैल्क ऊपर गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम आगे ओपन ऑफिस रो कैल्क फाइल ओपन होई जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखी पारु छो। वर्तमान तुम्हें समस्ते स्प्रेडशीट रो फाइल रे किछि डाटा टाइप कर किंबा आगरे टेबल रे देखा जाइतिबा डाटा को टाइप कर। कौन तुम्हें समस्ते डाटा को टाइप कर देल कि वर्तमान तुम्हें समस्ते एही समस्त डाटा रो टोटल किपरि बाहर करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। एबे टेबल थिबा डाटा गुडी करो मिसान फल बाहर करिबा पई प्रथमे एठारे डी कॉलम अर्थात ग्रैंड टोटल कॉलम रे आमे क्वांटिटी 1 एवं क्वांटिटी 2 रो मिसान फल बाहर करिबा। एथिपई एठारे समान चिन्ह दियो तापरे एस यू एम टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो तापरे एठारे क्वांटिटी 1 एवं क्वांटिटी 2 रो एही दुटी वैल्यू को सिलेक्ट करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठारे मिसान फल आसी जीवो। एबे एही सेल को सिलेक्ट करो एवं एही बिंदु पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण या द्वारा अन्य सेल रे मिसान फल आसी जीवो। एबे एठारे ए कॉलम रे एठारे टोटल टाइप करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एबे आमे क्वांटिटी 1 कॉलम रो टोटल वैल्यू बाहर करिबा। एथि पई एठारे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे टोटल बाहर करिया पई एठारे एस यू एम टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एवं क्वांटिटी 1 रो सब सेल रो वैल्यू को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठारे मिशन फल आसी जीवो। से परि एठारे तुम्हार कर्सर को रख एवं डाहाण को टाण बाम बटन को दबाई रखी जहा द्वारा अन्य कॉलम गुड़ी कर संपूर्ण मिशन फल मध्य एठारे आसी जीवो। एही परि भाबरे तुम्हें टोटल वैल्यू बाहर कर पारिबो। तापरे तुम्हें समस्ते स्टैंडर्ड टूल बार ऑप्शन गुड़ी का विषय रे सिखिबो। कौन तुम्हें जानी छो स्टैंडर्ड टूल बार कौन अटे। स्टैंडर्ड टूल बार गोटे शॉर्टकट माध्यम अटे जेउथिरे समस्त मेनू ऑप्शन गुड़ी को रही थाए जहा द्वारा तुम्हें मेनू बार को न जाई सही गुड़ी को सीधा सड़ख व्यवहार करि परिबो। कौन तुम्हें कही परिबो आमे केउ सब ऑप्शन गुड़ी को स्टैंडर्ड टूल बार रे रखि परिबा। आमे स्टैंडर्ड टूल बार रे मेनू बार रो समस्त ऑप्शन गुड़ी को रखि परिबा जेउ गुड़ी कर व्यवहार आमे आमर स्प्रेडशीट रे बारंबार करि थाउ। आसो वर्तमान स्टैंडर्ड टूल बार रो विभिन्न ऑप्शन गुड़ी को सिखिबा आरंभ करिबा। वर्तमान तुम्हारा फाइल को सेव करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को स्टैंडर्ड टूल बार रे थिबा सेव आइकन पाखो को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हारा फाइल को केउठारे सेव करिबो एठारे ऊपर सिलेक्ट कर पारिबो किंबा एठारे डेस्कटॉप किंबा पिक्चर सिलेक्ट कर पारिबो। एबे डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर एवं फाइल नेम जगह रे एठारे गोटे फाइल रो नाम दियो जो नाम रे तुम्हें फाइल को सेव करिया पई चाहुछो। तापरे सेव ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हारो फाइल टी सही नाम रे सेव होई जीवो। सेही परी फाइल ऑप्शन ऊपर क्लिक कर एवं एठारे सेव एज ऊपर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे फाइल रो नाम दे परिबो जो नाम रे सेव करिया पई चाहुछो एवं केउठारे सेव करिबो ताठारे सिलेक्ट करिबो एवं सेव ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हारो फाइल सेव होई जीवो। सेही परी तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एस बटन को दबाई सेव करि परिबो
एवं सेव होइतिबा फाइल को जदि किछि परिवर्तन करूछ एवं पुनर्बार सेव करिया पई चाहिबो तबे सेव एज ऑप्शन रो व्यवहार करिवो एति पई कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एस बटन को व्यवहार करिवो या द्वारा तुम आगरे बॉक्स टी आसी जिवो या परे केउठारे तुम्हारा फाइल को सेव करिया पई चाहौछ ताकु सिलेक्ट करो फाइल रो नाम एठारे दियो तापरे सेव ऑप्शन ऊपर क्लिक करो या द्वारा तुम्हारा फाइल टी सही जगह रे एवं सही नाम रे सेव होई जिवो या को तुम्हें चेक करि परिबो डेस्कटॉप रे सेव करथिबा फाइल को चेक करि परिबो से बळी तुम्हें जदि डाउनलोड भीतर सेव करिछो सही फाइल को चेक करि परिबो एवं जदि डॉक्यूमेंट रे सेव करिछो एवं सही फाइल को तुम्हें डॉक्यूमेंट भीतर चेक करि परिबो जे फाइल गुडी को सेव करथिलो एटा चेक करि परिबो एही परि भाबरे तुम्हें सेव ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हारा फाइल को सेव करि परिबो जदि तुम्हें तुम्हारा वर्तमान रा स्प्रेडशीट फाइल ले किछि नुवा स्प्रेडशीट फाइल को नेबा पई चाहिबो तेबे तुम्हें केतोटी माध्यम रे ताहा करि परिबो तुम्हारा वर्तमान रा स्प्रेडशीट फाइल ले आउ गोटिए नुवा स्प्रेडशीट फाइल को तुम्हें बहुत माध्यम रे नै परिबो प्रथमटी तुम्हें मेनू बार को व्यवहार करि परिबो एवं द्वितीयटी स्टैंडर्ड टूल बार रो न्यू ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो एवं तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एन बटन रो मध्य व्यवहार करी एहा करि परिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं आमे गोटी नुवा फाइल किंबा डॉक्यूमेंट को आनिबा पई स्टैंडर्ड टूल बार को किपरि व्यवहार करिबा ताहा देखिबा नुवा कैल्क रो फाइल को ओपन करिबा पई तुम्हें तीनोटी माध्यम व्यवहार करि परिबो प्रथम माध्यम टी स्टैंडर्ड टूल बार थिबा न्यू ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नेकी जाओ एवं सेठारे गोटे थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी या द्वारा गोटे नुवा कैल्क रो फाइल ओपन होई जिवो जे भली तुम्हें देखि पारु छो एबे याकु क्लोज कर दियो से परी द्वितीय माध्यम तुम्हें फाइल मेनू को तुम्हारा कर्सर नियो एवं गोटे थरो क्लिक करो तापर न्यू ऑप्शन पाख को नियो तापर स्प्रेडशीट ऊपर गोटे थरो क्लिक करो तुम आगरे नुवा कैल्क रो फाइल ओपन होई जिवो एबे याकु पुनर्बार क्लोज कर दियो क्लोज बटन ऊपर क्लिक करी से परी तृतीय माध्यम कंट्रोल प्लस एन बटन को गोटे थरो दबाओ या द्वारा तुम आगरे गोटे नुआ स्प्रेडशीट रो फाइल ओपन होई जिवो एई परी तीनोटी माध्यम रे तुम्हें नुआ स्प्रेडशीट अर्थात कैल्क रो फाइल को ओपन करी परिबो जदि तुमको पूर्वरो सेव होइथिबा जे कोनसी स्प्रेडशीट रो डॉक्यूमेंट ओपन करबा को हेबो तेबे तुम्हें ताहा केमिति करिवो तुम्हें सेव होइथिबा स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट को मध्यम बहुत माध्यम रे ओपन करी परिबो प्रथमटी तुम्हें मेनू बार रो व्यवहार करिबो एवं द्वितीयटी तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार रो व्यवहार करी परिबो एवं तृतीयटी रे तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस ओ बटन रो व्यवहार करी परिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं फाइल को ओपन करबा पई स्टैंडर्ड टूल बार को किपरि व्यवहार करा जाय देखिबा सेव होइथिबा कोनसी कैल्क रो फाइल को ओपन करबा पई तुम्हें तीनोटी माध्यम व्यवहार करी परिबो प्रथम माध्यम टी स्टैंडर्ड टूल बार थिबा ओपन आइकन पाख को तुम्हारा कर्सर नै गोटे थरो क्लिक करो या पाई तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एही ठारे तुम्हारा फाइल जेउ ठारे तुम्हें सेव करिछो ताकु सिलेक्ट करो जदि डॉक्यूमेंट रे सिलेक्ट करिछो तबे तुम्हारा फाइल को डॉक्यूमेंट भितरो एठारो खोज जेउ फाइल टिकु तुम्हें ओपन करिया पई चाहौछो ताकु सिलेक्ट करो तापर ओपन ऑप्शन ऊपर क्लिक करो या द्वारा सही फाइल टी एठारे ओपन होई जिवो सही परी अन्य माध्यम फाइल ऑप्शन ऊपर क्लिक करो तापर ओपन ऑप्शन ऊपर क्लिक करो वर्तमान तुम्हारा फाइल जदि डेस्कटॉप रे अछि तबे डेस्कटॉप को सिलेक्ट करो जदि डॉक्यूमेंट रे अछि डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करो
तापरे ओपन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम्हारा फाइल टी ओपन होई जिवो एबे याकु क्लोज कर दियो से परि तृतीय माध्यम होची कंट्रोल प्लस ओ बटन को तुम्हें प्रेस कर या द्वारा तुम आगे ये भाव गोटे बॉक्स आसीबो एवं तुम्हारा फाइल जो अच्छी ताकू सिलेक्ट कर जो डेस्कटॉप अच्छी डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर एवं तुम्हारा फाइल को यार खोज एवं से फाइल टी सिलेक्ट कर तापर ओपन ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर यहाँ से फाइल टी तुम आगे ओपन हो जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखी पार यहपर भाव में तीनोटी माध्यम रे तुम्हें तुम्हार स्प्रेडशीट अर्थात कैल्क फाइल को ओपन करि परिबो। वर्तमान तुम्हें परवर्ती सेल रे मैक्स टाइप करो एवं तहार तले प्रत्येक रो पाई मैक्सिमम वैल्यू को केमिति बाहर करिबो देखाओ। जदि तुम्हें चाहिबो एही वीडियो को देखि जदि किछि असुविधा अछि तेबे दूर करि परिबो। तुम फाइल रे कौनसी रो किंबा कॉलम रो मैक्सिमम वैल्यू बाहर करिबा पई प्रथमे आमे इठारे ई कॉलम को सिलेक्ट करिबा एवं वीडियो रे देखाई थे भली इठारे टाइप करो मैक्स एम ए एक्स मैक्स टाइप करो कारण आमे मैक्सिमम वैल्यू बाहर करिबा एही कॉलम रे। वर्तमान प्रथम रो रे थिबा क्वांटिटी 1 एवं क्वांटिटी 2 एवं ग्रैंड टोटल तीनोटी मध्यरु आमे मैक्सिमम वैल्यू बाहर करिबा तेणु यठार फॉर्मूला पाई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे मैक्स टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो तापरे एही तीनोटी वैल्यू को सिलेक्ट करो तापरे ब्रैकेट को गोटे क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ इठारे तुम आगे मैक्सिमम वैल्यू बासी जीवो जो भाई तुम्हें वीडियो देखि पारुछ। एपरि भाबरे तुम्हें कौनसी कॉलम किंबा रो रो बाहर करि पाइबो वैल्यू एबे पुनर्बार एठारे आउ थरे आमे फॉर्मूला बाहर करिबा एथि पई समान चिन्ह दियो तापरे एम ए एक्स मैक्स टाइप करो ब्रैकेट आरंभ करो तापरे एही तीनोटी वैल्यू को सिलेक्ट करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा एठारे मैक्सिमम वैल्यू आसी जिवो। से परि अन्य सेल गुड़ी करे समान फॉर्मूला व्यवहार करिया पई एठार तुम्हार कर्सर को रख एवं तल को टाण बाम बटन को दबाई रखी या द्वारा एठारे सब रो गुड़ी करे मैक्सिमम वैल्यू एठारे आसी जिवो। एपरि भाबरे तुम्हें मैक्सिमम वैल्यू को बाहर करिया पई मैक्स फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। परवर्ती ऑप्शन डॉक्यूमेंट एज ईमेल अटे कौन तुम्हें जानिछ आमे डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन रो व्यवहार काहेकि करिथाउ। डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारो स्प्रेडशीट रो डॉक्यूमेंट को अन्य काहाकु ईमेल करि परिबो किंबा अन्य अर्थरे तुम्हें ताहाकु पठाई परिबो। जहा हेले एहा करिबा पई तुम पाखरे आउटलुक रे अकाउंट थिबा आवश्यक किंबा तुम्हारा विंडोज जेकोणसी लाइव अकाउंट जेमिति कि हॉटमेल इत्यादि सह संजोग होइथिबा आवश्यक। तुम्हारा डॉक्यूमेंट को पठाइबा पई डॉक्यूमेंट एज ईमेल रो व्यवहार किपरि करा जाए आसो वर्तमान एही वीडियो रे देखिबा। वर्तमान डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा एठारे डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन पाखो को नहीं गोटे थर क्लिक कर या द्वारा एठारे आउटलुक रो पेज ओपन होई जिवो एथि पई तुम पाखरे आउटलुक रो लाइव अकाउंट थिबा आवश्यक या द्वारा तुम आगर जो फाइल टी ओपन हेबो या ईमेल रो पेज ओपन हेबो जो थरे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा फाइल पूर्वरु अटैच हो रही एवं एठारे टू जगह तुम्हें जहाँ को यही फाइल टी पठाइबा चाहूछ
तांकर ईमेल आईडी एठारे तुम्हें टाइप करिबो जो भले वीडियो रे एठारे टाइप करा जाय छी तापर एठारे तुम्हें फाइल को अटैच करि परिबो किमा तुम्हें देखि परिबो एठारे अटैच होई रही छी तुम्हारा फाइल टी एबे सेंड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हारा फाइल टी सेंड होई जिवो एई परि भाबरे तुम्हें डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन को डायरेक्टली व्यवहार करि परिबो स्टैंडर्ड टूल बार रु कौन तुम्हें जानी छो आमे एडिट फाइल ऑप्शन रो व्यवहार काहें की करी थाउ एडिट फाइल ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा डॉक्यूमेंट को चेंज करी ताकु एडिटेबल किंबा रीड ओनली कहि परिबो जेतेबेले तुम्हें एडिट फाइल ऊपर क्लिक करिबो तेबे तुम्हारा स्टैंडर्ड टूल बार समस्त ऑप्शन गुड़िक लुचि जिवो एडिट फाइल ऑप्शन किपरि व्यवहार करा जाए जानिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान आमे एडिट फाइल ऑप्शन रो व्यवहार करिबा एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा फाइल रे एडिट फाइल ऑप्शन सिलेक्ट होई रही छी स्टैंडर्ड टूल बारे तुम्हें देखि परिबो एवं जदि तुम्हें या ऊपर आउ थरे क्लिक करूछो तेबे तुम्हें देखि परिबो इठारे फॉर्मेटिंग टूल बार हटी जाइ छी एवं स्टैंडर्ड टूल बार रो किछ आइकन मध्य एठारे विजिबल हेउ नाही अर्थात देखा जाउ नाही एबे तुम्हें एही फाइल रे जदि किछ एडिट किंबा टाइप करिया पय चाहिबो तेबे तुम आगर गोटे बॉक्स आसीबो एठारे कि यह केवल एथिरे केवल तुम्हें रीड करि परिबो अर्थात पढ़ी परिबो किछ एडिट करि परिबो नाही कारण तुम्हें एडिट फाइल को अनसिलेक्ट करी रखी छो जदि किछ डिलीट करिया पय चाहिबो तबे मध्ये होई परिबो नाही तुम आगर सेही समान बॉक्स आसीबो एरर मेसेज आसीबो एवं जदि तुम्हें या ऊपर आउ थरे क्लिक करूछो तेबे या सिलेक्ट होई जिवो एवं तुम्हें देखि परिबो एठारे फॉर्मेटिंग टूल बार आसी अछि एवं अन्य आइकन गुडी को मध्ये हाईलाइट होई जाइछि एवं तुम्हें एथिरे किछ टाइप करि परिबो किंबा डिलीट करि परिबो मध्ये एही परि भाबरे तुम्हें एडिट फाइल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो परवर्ती ऑप्शन पीडीएफ रो अटे एही ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा स्प्रेडशीट रो डॉक्यूमेंट को पीडीएफ फॉर्मेट रे परिवर्तन करि परिबो जहां तुम्हारा डॉक्यूमेंट को सुरक्षित करि थाए जेहेतु तुम्हारा डॉक्यूमेंट को पीडीएफ रे परिवर्तन करिबा परे केही भी किछि परिवर्तन करि परिबे नाही पीडीएफ रो फुल फॉर्म हेउची पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट एही वीडियो को देखो एवं आमे हमर डॉक्यूमेंट को पीडीएफ को परिवर्तन करिवा पई पीडीएफ ऑप्शन को किपरि व्यवहार करिबा ताहा सिखो तुम्हारा फाइल को पीडीएफ फाइल ले परिवर्तन करिबा पई तुमे दुईटी माध्यम रे परिवर्तन करि परिबो स्टैंडर्ड टूल बार एवं फाइल मेनू को व्यवहार करी वर्तमान तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा एक्सपोर्ट एज पीडीएफ ऑप्शन पाखो को नै गोटिए थरो क्लिक करो एही आइकन ऊपर तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो एठारे तुम्हारा फाइल को तुम्हें केउठारे सेव करिबा पई चाहुछो ताकु सिलेक्ट करि परिबो एबे डेस्कटॉप को सिलेक्ट करो एवं एठारे फाइल नेम जगह रे गोटे फाइल दियो जेउ नाम रे तुम्हें सेव करिबा पई चाहुछो जेमले एठारे कैल्क क्लास 1 टाइप कराई छी तापरे सेव ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो तुम्हारा फाइल टी सेही नाम रे पीडीएफ फाइल आकार रे डेस्कटॉप रे सेव होई जिवो या को देखिबा पई प्रथमे एही फाइल टी को मिनिमाइज करो या परे डेस्कटॉप रे तुम्हें देखि परिबो कैल्क क्लास 1 नाम रे एठार फाइल सेव होई जाई छी या परे जे तुम्हें डबल क्लिक करूछो तेबे सेही फाइल टी ओपन होई जिवो एबे तुम्हें एथिरे कोनोसी परिवर्तन करि परिबो नाही एबे याकु क्लोज कर दियो एवं टास्क बार रु पुनर्बार पूर्व फाइल टी को ओपन करो वर्तमान अन्य माध्यम फाइल मेनू रु तुम्हें पीडीएफ को कन्वर्ट करिबो एथि पई फाइल मेनू को गोटे थरो क्लिक करो तापर
एक्सपोर्ट ऑप्शन ऊपर नहीं गोटे थर क्लिक कर ये तुम्हार फाइल को जोठे सेव करने चाहछ ताकूर सिलेक्ट कर डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर एवं यार गोटे नाम दि जो भाई लिखाई सिक्योर क्लास वन तापर सेव ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे आ गए बॉक्स ओपन हेब यार शेष ऑप्शन रही सिक्योरिटी या क्लिक कर तापर सेट पासवर्ड ऊपर क्लिक कर तुम आगे आ गए बॉक्स ओपन हेब जोठार तुमको पासवर्ड सेट करने देव ये प्रथम ऑप्शन रही सेट ओपन पासवर्ड ये पासवर्ड दियो एवं सही समान पासवर्ड कन्फर्म जगार मध्य दियो तापर रही सेट परमिशन पासवर्ड एवं पासवर्ड जगार सही समान पासवर्ड दियो ध्यान देव ये चारोटी बॉक्स रे समान रहिबा आवश्यक जो पासवर्ड तुम्हें देउछ ता समान रहिबा आवश्यक तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर या द्वारा पासवर्ड तुम्हारा सेट हो जिवो एबे एक्सपोर्ट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम फाइल टी एबे पीडीएफ को एक्सपोर्ट हो जिवो एवं या को चेक करिबा पई प्रथमे एही फाइल टी को मिनिमाइज कर एवं तुम एठा डेस्कटॉप रे देखि परिबो एठा रे सिक्योर क्लास 1 नाम रे फाइल टी तुम्हारा पीडीएफ फाइल आकर सेव हो जाय छी या ऊपर डबल क्लिक कर एबे तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जाके पासवर्ड देवा पई तुमको कहिबो एठारे तुम्हें जो पासवर्ड दे को तुमको टाइप करने हम तापर ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम फाइल टी ओपन हो पीडीएफ आकार एवं एथिरे तुम्हें कौन सी प्रकार परिवर्तन करना केवल देखिपार एबे आकु क्लोज कर दियो एवं टास्क बार रु पूर्व फाइल टी को ओपन कर एही परि भाबरे तुम्हें तुम्हारा फाइल को पीडीएफ को परिवर्तन करि परिबो तापरे तुम्हें समस्ते गोटे नुआ कलम रे रिजल्ट टाइप कर एवं तापरे तुम्हें पास एवं फेल फॉर्मूला को किपरि व्यवहार करिबो देखाओ जदि असुविधा हेउछि एही वीडियो को देखो वर्तमान इफ फॉर्मूला रा व्यवहार करिबा पई प्रथमे एठारे टाइप करथिबा डाटा को डिलीट कर तापर एफ कॉलम रे एठारे इफ टाइप कर जो भाई वीडियो रे देखा जाय छी एठारे इफ रो कंडीशन देवा पई प्रथमे फॉर्मूला पई समान चिन्ह दियो तापर आई एफ टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर एबे एठारे गोटे वैल्यू को सिलेक्ट कर जमी डी टू सेल को सिलेक्ट करा जाए तापर कंडीशन दियो जदि यही वैल्यूटी ग्रेटर देन एठारे कंडीशन दियो डी टू इज ग्रेटर देन चिन्ह दियो इठारे जो भाई वीडियो देखा एवं टाइप कर हजारे 1000 टाइप कर तापर सेमी कलन दियो एवं कंडीशन पाई इनवर्टेड कमा मध्य रे ओके टाइप कर डबल इनवर्टेड कमा मध्य रे तापर आउ थे सेमी कलन दियो एवं इनवर्टेड कमा भितर कैंसल लेख डबल इनवर्टेड कमा भितर कैंसल लेख तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ इठार ओके आसीजिबो एबे तुम्हें अन्य सेल गुड़िक समान फॉर्मूला पाई एठार तुम्हारा कर्सर को रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण ये तुम्हें देखिपार जो वैल्यू को तुम्हें सिलेक्ट करे हजार रु अधिक तेज ओके अन्यथा कैनसेल ये वैल्यू आसीजिबो यहीपरि तुम्हें इफ फॉर्मूला को व्यवहार करवर्ती ऑप्शन प्रिंट फाइल डायरेक्टली अटे यार व्यवहार कर तुम्हें तुम स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट को प्रिंट करिपार आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं यहाँ केमिति व्यवहार करा जाए देखिबा प्रिंट फाइल डायरेक्टली ऑप्शन रो व्यवहार करने तुम्हारा कर्सर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा
आइकन पाख को नहीं प्रिंट फाइल डायरेक्टली आइकन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखि पार तुम प्रिंटिंग आरंभ हो जो भाई तुम भिडियो देखिपरि भाव में तुम्हें प्रिंट फाइल डायरेक्टली ऑप्शन रो व्यवहार करिपारिव स्टैंडर्ड टूल बार रु आस एबे पेज प्रीव्यू विषय शिखिबा जदि तुम्हें तुम्हारा स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट रो प्रीव्यू देखिबा को चाहुछ तेबे तुम्हें पेज प्रीव्यू ऑप्शन रो व्यवहार करिवो एहा किपरि व्यवहार होइथाय अधिक जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान पेज प्रीव्यू ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा प्रीव्यू ऑप्शन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हारा पेज टी यही भाव आसीज जो भाई वीडियो देखिपार एवं यार साइज को यही तुम्हें कम करपर कि बेसी करपर ये जो भाई वीडियो देखा किंबा यठार जूम आउट किंबा जूम इन कर तुम्हें तुम्हारा पेज रो साइज को बड़ कि छोट कर फॉर्मेट पेज पर तुम्हें क्लिक करुछ तुम्हें देखिपर ये विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें यहाँ व्यवहार करपर पेज बॉर्डर बैकग्राउंड से पर हेडर फुटर एवं सीट यठार विभिन्न ऑप्शन रही व्यवहार करपर एवं जदि क्लोज प्रीव्यू ऊपर क्लिक करुछ तेबे तुम्हारा पेज टी पुनर्बार नॉर्मल अवस्था को आसीज पूर्व अवस्था को यहीपरि तुम्हें पेज प्रीव्यू ऑप्शन को व्यवहार करपर आस वर्तमान आम स्पेलिंग एवं ऑटो चेक ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा कौन होता है ताहा जानिबा जदि तुम्हें तुम्हारा डॉक्यूमेंट रे कौन सी शब्द को भूल टाइप करिछ तेबे ताहा को ठीक करिबा पई तुम्हें स्पेलिंग ऑप्शन रो व्यवहार करिबो तुम्हें यहाँ करिबा पई शॉर्टकट कमांड एफ सेवेन रो व्यवहार करिपरिबो एही वीडियो को देखो एवं स्पेलिंग एवं ऑटो स्पेल चेक ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाए ताहा विषय रे अधिक जानो। वर्तमान स्पेल चेक एवं ऑटो चेक ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें इठार किछि टेक्स्ट टाइप कर एपर किछि इठार वर्ड टाइप कर जदि तुम्हें सही वर्ड को भूल टाइप करुछ जदि ऑटो चेक ऑप्शन सिलेक्ट हो रही थी तेबे तुम्हें देखिपर यार तले गोटे लाल रंगर बंका गार आसुची एवं जदि ऑटो चेक को तुम्हें अनसिलेक्ट करिवो तेबे यार तले गार आसिबो नाही जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखिपर छ एबे तुम्हें देखिपर जदि यार को सिलेक्ट करुछ एवं ऑटो चेक को पुनर्बार सिलेक्ट करुछ तेबे यार तले गार आसिबो जदि या को पुनर्बार सिलेक्ट करुछ एबे ई शब्द टी को डिलीट कर दियो एवं एठारे प्रथमे ऑटो चेक को सिलेक्ट कर तापर एठारे गोटे शब्द टाइप कर जार बनान तुम्हें भूल टाइप करिवो एठारे टाइप कर कंप्यूटर तुम्हें देखिपर यार तले लाल रंगर बंका गार आसुची वर्तमान स्पेलिंग चेक रे एठी स्पेलिंग ऑप्शन को क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें देखिपर शब्दटी लाल रंगर एठारे हाइलाइट होती सजेसन रे कि शब्द आसी एठारे सठिक शब्द को बाछ एवं चेंज ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर तापर येस उपर क्लिक कर एवं ओके उपर क्लिक कर तुम्हें देखिपर शब्दटी बनान एवं सठिक हो जापर भाव में तुम्हें ऑटो चेक एवं स्पेल चेक को व्यवहार करपर यापर तुम्हें तीनोटी ऑप्शन कट कॉपी एवं पेस्ट रो व्यवहार विषय शिखिबो जेमिति कि तुम्हें समस्ते जानिछो तुम्हें कट कॉपी एवं पेस्ट को एडिट मेनू द्वारा मध्य करि परिबो एवं तुम्हें एही ऑप्शन गुड़िकर व्यवहार शॉर्टकट कमांड माध्यम रे मध्य करि परिबो कॉपी करिबा पई तुम्हें कंट्रोल प्लस सी कमांड रो व्यवहार करिबो एवं पेस्ट करिबा पई तुम्हें कंट्रोल प्लस वी कमांड रो व्यवहार करिबो एवं कट करिबा पई तुम्हें कंट्रोल प्लस एक्स कमांड रो
व्यवहार करिबो। आसो वर्तमान कॉपी, कट एवं पेस्ट करिबा पाई आमे स्टैंडर्ड टूल बार व्यवहार किपरि करिबा एही वीडियो रे देखिबा। वर्तमान कॉपी, कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पाई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा डाटा को सिलेक्ट करो जहाँ को तुम्हें कॉपी किंबा कट करिबा पाई चाहूछ। जो भाई वीडियो देखा देखाई डाटा को सिलेक्ट करो। इटारे सीट वन ले डाटा रही जब तुम्हें सीट टू को सिलेक्ट करुछ तुम्हें देखिपर इटे कौन सी डाटा ना। एबे सीट वन को जाओ एवं पुनर्बार डाटा को सिलेक्ट करो एवं यहाँ कट करने स्टैंडर्ड टूल बार कट आइकन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर। या द्वारा तुम डाटा गुड़िक कट हो पेस्ट करने सीट टू को जाओ। ये पेस्ट करने तुम कर्सर को स्टैंडर्ड टूल बार पेस्ट आइकन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर। यहाँ तुम्हें देखिपर से ही डाटा गुड़िक सीट टू रे आसीज एवं सीट वन रु कट हो अर्थात सीट वन ले रहा। एवं सीट वन पुनर्बार से ही डाटा को आने प्रथम सीट टू को जाओ एवं डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो। तापर कॉपी करने तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस सी बटन व्यवहार कर सीट वन को जाओ एवं ताको पेस्ट करने तुम्हें कंट्रोल प्लस भी बटन को व्यवहार करो। यह द्वारा तुम्हें देखिपर तुम्हारा कर्सर जो थिला तुम जो सेल टी सिलेक्ट हो रही थिला सेठारे ता पेस्ट हो जाइछि। एबे याकु पुनर्बार सिलेक्ट करो एवं याकु कट करो एवं जोठारे तुम्हें चाहूछ इटारे प्रथम सेल पाखरे सिलेक्ट करो एवं पुनर्बार कंट्रोल प्लस भी बटन को पेस्ट करो। एपर भाव तुम्हें कॉपी, कट एवं पेस्ट ऑप्शन को व्यवहार करिपर। फॉर्मेट पेंट ब्रश काहेकि व्यवहार होता है तुम्हें फॉर्मेट पेंट ब्रश ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा जेकोणसी सेल किंबा टेबल रे होइथिबा फॉर्मेटिंग को अलग सेल किंबा टेबल रे लगाई पारिबो। एही फॉर्मेटिंग तुम्हें सिलेक्ट करिथिबा फॉर्मेटिंग भली देखा जिवो। फॉर्मेट पेंट ब्रश किपरि व्यवहार होइथाय जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम डाटा रे किछि फॉर्मेटिंग करो। एथि पई प्रथमे डाटा को सिलेक्ट करो जों भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे एहार बैकग्राउंड कलर को चेंज करिबा पई तुम्हारा कर्सर को इठारे बैकग्राउंड ऑप्शन को नहीं क्लिक करो एवं ये कलर गुड़िक मध्य जेकोसी गोटे कलर को सिलेक्ट करो। या द्वारा तुम डाटार बैकग्राउंड से ही कलर आसीज। वर्तमान सीट टू रे तुम्हें देखिपर यह डाटा कौन सी फॉर्मेटिंग होना। एवं सीट वन को सिलेक्ट करो एवं तुम डाटा को सिलेक्ट करो जो थे फॉर्मेटिंग कर। स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तापरे सीट टू को जाओ एवं जो थे तुम्हें फॉर्मेट पेंट ब्रश व्यवहार करने चाहूँ ताकु सिलेक्ट करो। एभली डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो एवं सिलेक्ट कर सारा पर तुम्हें देखिपर से फॉर्मेटिंग हो जाकि सीट वन जो भाई फॉर्मेटिंग अच्छी। यहपर भाव में तुम्हें फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन व्यवहार कर तुम डाटा रे फॉर्मेटिंग करी पारिब। परवर्ती ऑप्शन अंडू एवं रिडू रो अटे जेमिति कि तुम्हें कॉपी एवं पेस्ट रो व्यवहार करिथिलो सही परी जाओ एवं अंडू एवं रिडू ऑप्शन रो मध्यम व्यवहार कर। जदि तुमको किसी असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं एहाकु केमिति करा जाए ताहा सिखो। वर्तमान अंडू एवं रेडू ऑप्शन रो व्यवहार करने
तुम्हें देखी पार सीट वन एवं सीट टू रे तुम्हें शेष थर पर किसी फॉर्मेटिंग करें तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार को जाई अंडू आइकन ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखी पार सीट टू रे शेष थर पर तुम्हें जो फॉर्मेटिंग कर बैकग्राउंड कलर ता हटी एवं सीट वन रे जदि तुम्हें आउ थरे क्लिक करुछ एवं स्टैंडर्ड टूल बार को जाई अंडू आइकन ऊपर आउ थरे क्लिक करुछ तबे तुम्हें देखि पारिबो सीट वन रे मध्यम बैकग्राउंड कलर हटी जाइछि। एबे सीट वन एवं सीट टू रे समान डाटा अछि जाकि बैकग्राउंड कलर नाही। एबे स्टैंडर्ड टूल बार को जाई तुम्हें रिडू आइकन को गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो सीट वन रे पुनर्बार बैकग्राउंड कलर आसी जाइछि डाटा गुड़ी करे से परी सीट टू रे वर्तमान कौनसी बैकग्राउंड कलर नहीं। एबे पुनर्बार रिडू आइकन को आउथरे क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो सीट टू रा डाटा रे बैकग्राउंड कलर आसी जाइछि जो भली सीट वन रे अछि। एई परी भाबरे तुम्हें अंडू एवं रिडू आइकन को व्यवहार करि पारिबो। परवर्ती ऑप्शन हाइपर लिंक रो अटे एहा को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हार स्प्रेडशीट रे वर्तमान रो सेल रे आउ गोटे जेकोसी फाइल पाई लिंक दे पारिबो। एही वीडियो को देख एवं एही ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए बुझो। वर्तमान हाइपर लिंक ऑप्शन रो व्यवहार करी कौनसी फाइल को तुम्हार स्प्रेडशीट फाइल रे लिंक करिबा पाई प्रथमे तुम्हार कर्सर किंबा पॉइंटर को जोठार तुम्हें हाइपरलिंक लगाया पाई चाहुचो ताकु सिलेक्ट कर से सेल को तापर स्टैंडर्ड टूल बार को जाई हाइपरलिंक आइकन ऊपर क्लिक कर एठार गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठार डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर तापर फाइल ऑप्शन को सिलेक्ट कर आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठार तुम्हार फाइल जोठार अच्छी ताकु एठार खोजि पारिबो एवं सेई फाइल टी को एहाकु एठारु सिलेक्ट कर जो फाइल टी को तुम्हें हाइपरलिंक द्वारा लिंक करने चाहछ तापर ओपन ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा लिंक आसीजिव तुम्हें देखिपर एवं एप्लाई ऊपर गोटे थर क्लिक कर तापर क्लोज ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखिपर यार गोटे लिंक आसी जाइए ओपन करने तुम्हें चाहिए यह उपरको तुम कर्सर एवं कंट्रोल बटन को दबाई रखी या उपर क्लिक कर या द्वारा से फाइल टी ओपन हो तुम्हें देखिपर तुम्हारा डाटा गुड़ी एवं यहाँ क्लोज कर दियो। यहीपर भाव हाइपरलिंक द्वारा तुम्हें तुम्हारे फाइल को तुम्हारे स्प्रेडशीट फाइल ले अटैच कर पारिबो स्प्रेडशीट फाइल ले लिंक कर पारिबो। वर्तमान तुम्हें शॉर्ट एसेंडिंग एवं शॉर्ट डिसेंडिंग विषय में सीखिबो। यही ऑप्शन गुड़िकर व्यवहार कर तुम्हें तुम्हारे सेल रो डाटा को सानरो बड़ क्रम किंबा बड़ सान क्रम पाई वीडियो को देखो एवं यही शॉर्ट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ताहा सिखो। वर्तमान शॉर्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी डाटा को एसेंडिंग किंबा डिसेंडिंग ऑर्डर रे रखिवा पाई प्रथमे तुम्हें क्वांटिटी वन कॉलम रो डाटा को सिलेक्ट करो तापर स्टैंडर्ड टूल बार थिबा शॉर्ट एसेंडिंग ऊपर क्लिक करो तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे करंट सिलेक्शन ऊपर क्लिक करो या द्वारा तुम्हारा डाटा गुड़िक एसेंडिंग अर्थात सानरु बड़ आकार रे आसी जिवो जो भाई तुम वीडियो रे देखि पारुछ से परि एबे क्वांटिटी टू कॉलम रो डाटा गुड़िक सिलेक्ट करो तापर स्टैंडर्ड टूल बार थिबा शॉर्ट ऑप्शन रे शॉर्ट डिसेंडिंग ऊपर क्लिक करो एबे इटारे करंट सिलेक्शन को क्लिक करो एबे तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा डाटा गुड़िक बड़ सान आकार आसी जो तुम्हें देखि पारछो वीडियो रे एवं यहाँ पुनर्बार सान रु बड़ आकार करिया पई तुम्हें एसेंडिंग ऑप्शन ऊपर क्लिक करो तापर करंट सिलेक्शन को क्लिक करो या द्वारा डाटा गुड़िक सान रु बड़ आकार आसी जिवो से परि अन्य माध्यम रे तुम्हें डाटा मेनू को व्यवहार करी करी परिबो एथि पई प्रथमे
क्वांटिटी टू कॉलम को सिलेक्ट कर तापर डाटा मेनू को जाए गोटे थर क्लिक कर तापर सॉर्ट ऊपर क्लिक कर एबे करंट सिलेक्शन ऊपर क्लिक कर तुम आगर जो बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें डिसेंडिंग ऊपर क्लिक कर तापर ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा डाटा गुड़िक बॉर्डर सानो आकर आसी एपरि भाबरे तुम्हें सॉर्ट ऑप्शन को व्यवहार कर तुम्हारा डाटा को सानर बड़ किंबा बॉर्डर सानो आकर सजाई पारिबो। परवर्ती ऑप्शन चार्ट अटे जहाँ व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा एक्सेल सीट्र डाटा को ग्राफ आकार रे देखी पारिबो। एही ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ताहा बुझिबा पाई एही वीडियो को देखो। वर्तमान चार्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हारा डाटा गुड़ी को चार्ट अर्थात ग्राफ आकार देखाया पाई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर इठारे तुम्हें चार्ट ऑप्शन ऊपर क्लिक करी तुम्हें इठारे मध्य करी परिबो किंबा स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा इठारे चार्ट ऑप्शन ऊपर इठारे गोटे थर क्लिक कर तुम आगरे जो बॉक्स ओपन हेबो इठारे तुम्हें चार्ट टाइप को सिलेक्ट करी परिबो तापर नेक्स्ट ऊपर क्लिक कर इठारे तुम्हें डाटा रेंज को सिलेक्ट करी परिबो एठारे क्लिक कर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें जो डाटा को नहीं ग्राफ तैयारी करने चाहूँ अर्थात चार्ट प्रिपेयर करने चाहूँ ता गोटे सिलेक्ट कर यह भाव में सिलेक्ट कर यापर एठारे नेक्स्ट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर ये डाटा सीरीज इन रोज रही डाटा सीरीज इन कॉलम रही सिलेक्ट कर तापर नेक्स्ट ऊपर क्लिक कर एठारे डाटा सीरीज ऑप्शन अच्छी एठारे क्वांटिटी टू रो डाटा तुम्हें नहीं छो जाए तुम्हें देखिपर यार तुम्हें क्वांटिटी टू ग्रांड टोटल एवं मैक्सिमम तीनोटी ऑप्शन नहीं छो या को तुम्हें ऊपर किंबा तल रखिपर तुम इच्छा मुताबिक तीनोटी को तुम इच्छा मुताबिक सजाई पार तापर नेक्स्ट ऊपर क्लिक कर यार चार्ट एलिमेंट रही जोठारे तुम्हें किसी टाइटल दे पार यही चार्ट यार तुम्हें किसी तुम इच्छा अनुजाई यार किसी टाइटल दे पार जो भाई प्रोडक्ट डिटेल्स लिखा जाए कि नाम दे पार तापर यार एक्स एक्सीस वाई एक्सीस ऑप्शन रही सिलेक्ट कर डिस्प्ले ग्रिड रे एटी एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ऑप्शन रही तुम्हें सिलेक्ट करी परिबो तापरे फिनिश ऊपर गोटे थर क्लिक करो तुम्हें देखी परिबो तुम्हारा कैल्क सीट रे गोटे चार्ट एड हो यहीपरी भाव में तुम्हें चार्ट ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हारा प्रोडक्ट रो डिटेल्स पाई चार्ट तैयारी करी परिबो। सो डायरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें ड्राइंग टूलबार को देखाई पारिबो किंबा लुचाई पारिबो। सो डायरेक्शन ऑप्शन किपरी व्यवहार होइथाय ता विषय अधिक जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान सो डायरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूलबार रे थिबा सो डायरेक्शन आइकन को गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपर यार ड्रॉइंग टूल बार आसी जो भाई तुम भिडर देखिपर एवं ताकि आउ थ क्लिक करु तेबे ड्रॉइंग टूल बार तुम सीट्रु लुचिजी एपरी भाव तुम्हें सो डायरेक्शन ऑप्शन को व्यवहार करी ड्रॉइंग टूल बार को तुम सीट्रु लुचाई पार कि देखाई पार यह तुम्हें क्लिक करु तेब यह लुचिजी से भाई पुनर्बार जो क्लिक कर पुनर्बार देखा यहपरी भाव तुम्हें यहाँ व्यवहार करवर्ती ऑप्शन फाइंड एंड रिप्लेस अटे जमीती कि तुम्हें समस्ते जाच तुम्हारा डॉक्यूमेंट रे
कौनसी भैल्यू को खोजिबा पई एहा को व्यवहार करा जाय थाए एवं जदि आवश्यक तुमे एहा को चाहुतिबा भैल्यू द्वारा बदलाई पारिबो। फाइंड एंड रिप्लेस किपरि व्यवहार होय थाए ता विषय रे अधिक जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन रो व्यवहार तुमे तीनोटी माध्यम रे करि परिबो। स्टैंडर्ड टूल बार रे आइकन द सहाय्य रे किंबा एडिट मेनू रे जाई फाइंड एंड रिप्लेस करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एफ बटन को दबाई करि परिबो। एबे स्टैंडर्ड टूल बार रे फाइंड एंड रिप्लेस आइकन को क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे सर्च फॉर जगह तुम्हें जो वैल्यू को सर्च करिया पई चाहुचो ताको एंटर करो तापर फाइंड ऊपर क्लिक करो एबे यस ऊपर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा सीट रे थिबा 178 वैल्यू या हाइलाइट हो जाई छी जों बोल तुम्हें देखि परुछो। एबे रिप्लेस विथ जगह रे सही वैल्यू को टाइप करो जहा द्वारा तुम्हें रिप्लेस करिया पई चाहुचो जों बोल एटारे 108 टाइप करा जाई छी। एबे रिप्लेस ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो ता रिप्लेस हो जाई छी। एबे याकु क्लोज करो एवं तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो सीट रे 178 द्वारा रिप्लेस हो जाई छी। एई परि भाबरे तुम्हें फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। सही परि तुम्हें नेविगेटर ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हारा स्प्रेडशीट विषय रे सूचना पाई परिबो एवं तुम्हें सेठारे केतोटी चित्र किंबा ऑब्जेक्ट अछि ताहा विषय रे मध्य जानि परिबो। नेविगेटर रो व्यवहार विषय रे जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान नेविगेटर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार व्यवहार करि परिबो किंबा व्यू मेनू को जाई एठारे नेविगेटर ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड F5 मध्यम व्यवहार करि परिबो। एबे स्टैंडर्ड टूल बार रे नेविगेटर आइकन को गोटे थरो क्लिक करो। तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें देखि परिबो एठी कॉलम रहिछि केउ कॉलम रो सूचना जाने पई चाहुछो रो एठी ऑप्शन रहिछि एठार अप एरो की किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी तुम एठार सिलेक्ट करि परिबो एवं जदि सीट उपरे एठे प्लस चिन्ह उपर क्लिक करछ तबे तुम्हें देखि परिबो एठारे केतोटे सीट अछि जे मोर तुम वीडियो देखि परछ। एठारे सीट 1 को क्लिक करि तुम्हें सीट 1 रो डिटेल चेक करि परिबो। से भली एठारे गोटे ऑप्शन रहिछि जते एठारे तुम्हें क्लिक करछ रेंज नेम्स तुम्हें रेंज विषय सूचना पाई परिबो। एठारे ग्राफिक्स ऑप्शन रहिछि ग्राफिक्स विषय सूचना पाई परिबो। ड्राइंग ऑब्जेक्ट रहिछि एभली भाव में तुम्हें ऑप्शन गुड़ को चेक करी परिबो। ऑयली ऑब्जेक्ट रे तुम्हें देखि परिबो गोटे ऑब्जेक्ट रहिछि जे हमर तुम वीडियो देखि परुछ से भली या ऊपर क्लिक करले या पुनर्बार लुचि जिवो एवं सेठरे आउथरे क्लिक करले ए पेज टी पुनर्बार सो करिवो। जे तुम इठे क्लिक करछ तुम देखि परिबो इठे केवल ग्राफिक्स विषय सूचना आसुछि कारण इठे ग्राफिक्स सिलेक्ट होइछि जेतरे सीट को सिलेक्ट करिवो एवं एठे क्लिक करिवो तबे केवल सीट संबंध रे सूचना आसीबो। से भली ता ऊपर आउथरे क्लिक करले या पुनर्बार लुचि जिवो जे तुम इठे क्लिक करछ तबे तुम देखि परिबो एठा रे करंट एक्टिव पेज विषय सूचना आसुछि एक्टिव विंडो विषय रे सूचना इठे आसीबो। से भली ता ऊपर आउथरे क्लिक करो एवं तुम्हें जदि एठे क्लिक करछ तबे सेल ऊपर को गोटे गोटे तुम्हें याकु मूव करि परिबो एवं जे तुम्हें एठे डाउन एरो की को प्रेस करछ तबे तळो को आसीबो जे मोर तुम वीडियो देखि परछ एवं एठे रे तुम्हें कॉलम एवं रो रो वैल्यू को बढ़ाई परिबो एठे कमाई परिबो मध्य अप एरो की एवं डाउन एरो की को प्रेस करी जे भली वीडियो तुम्हें देखि परछ। एबे एठारे गोटे ऑप्शन रहिछि जाकी एठे ड्रॉप डाउन आइकन गोटे देखा होछि आ ऊपर क्लिक करो। एठारे हाइपरलिंक को ऐड करिया पई इंसर्ट करिया पई
ऑप्शन देखा जाउछि किंबा इनसर्ट एज लिंक इनसर्ट एज कॉपी एटार तुम्हें याकु मध्यम व्यवहार करि परिबो। एपरि भाबरे तुम्हें नेविगेटर ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारे सीट संबंध में सूचना पाई परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते गोटे नुआ कलम रे मिनिमम टाइप कर एवं तापरे प्रत्येक रो रे मिनिमम वैल्यू को तुम्हें केमिति बाहर करिबो ताहा देखाओ। वर्तमान मिनिमम वैल्यू बाहर करिबा पई प्रथमे जी कलम रे जी वन सेल को सिलेक्ट कर तापरे ठार मिनिमम टाइप कर तापरे जी टू सेल रे फॉर्मूला पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे मिनिमम टाइप कर एम आई एन मीन टाइप कर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एबे तुम्हें जो वैल्यू रु मिनिमम वैल्यू को बाहर करिया पई चाहौछ ताकु सिलेक्ट कर जो भाई क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू ग्रांड टोटल एवं मैक्सिमम या को सिलेक्ट करा जाइछि तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो इठार मिनिमम वैल्यू आसी जाइछि। वर्तमान से परे अन्य रो गुड़ी करे मिनिमम वैल्यू को बाहर करिया पई प्रथमे ए सेल को सिलेक्ट कर तापर इठार तुम्हार कर्सर को रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण या द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे मध्य मिनिमम वैल्यू आसी जिवो प्रत्येक रो पई। एई परि भाबरे तुम्हें मिनिमम वैल्यू बाहर करि परिबो। जदि तुम्हें नंबर गुड़िकर फॉर्मेट को चेंज करिबा पई चाहूछ तेबे तुम्हें नंबर फॉर्मेट ऑप्शन रो व्यवहार करिबो। तुम्हें एही गुड़ी को मध्य शॉर्टकट कमांड रो व्यवहार करि करि परिबो। नंबर फॉर्मेट को केमिति चेंज करा जाए ताहा विषय रे जानिबा पई एही वीडियो को देख। वर्तमान नंबर फॉर्मेट ऑप्शन गुड़िकर व्यवहार करिबा पई प्रथमे टू टाइप कर तापर एठारे फॉर्मेटिंग टूल बार रे एठारे करेंसी अछि करेंसी आइकन उपर क्लिक करे तुम्हें देखि परिबो या टू डॉलर होइ जैछि जे परसेंटेज क्लिक करछो तुम्हें देखि परिबो 200% होइ जैछि। से परि परवर्ती आइकन उपर क्लिक करले तुम्हें देखि परिबो या पूर्व अवस्था को आसी जैछि नॉर्मल अवस्था को जे भले वीडियो देखि परछो एवं करेंसी रे तुम्हें देखि परिबो करेंसी आसी जैछि। से परि या उपर आउथरे क्लिक करले तुम्हें देखि परिबो नॉर्मल को आसी जैछि। एबे जदि एठारे क्लिक करछो तबे या डेसिमल अर्थात दशमिक संख्या को आसी जाउछि एवं एठारे क्लिक करले तुम्हें देखि परिबो या पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी जाउछि जहाँकि होल नंबर अटे। से परि एठारे आउ थरे एठे टाइप कर 100 एवं 100.5 एठे टाइप कर एवं तुम्हें जदि एठारे क्लिक कर छो या देख पर मैक्सिमम वैल्यू एठे आसी जाउछि नेक्स्ट मैक्सिमम वैल्यू। से परि दशमिक रे क्लिक करले तुम्हें देखि परिबो दशमिक रे तुम्हारा आसी जाउछि से भले एठारे क्लिक करले या पूर्व अवस्था को आसी जिवो एवं जे तुम्हें करेंसी ऊपर क्लिक करछो तबे डॉलर को आसी जिवो करेंसी आकार रे एवं एठा क्लिक करले पूर्व अवस्था को आसी जिवो। से परे परसेंटेज ऊपर जे क्लिक करछो या परसेंटेज को आसी जिवो तुम्हें देखि परिबो। एई परि भाबरे तुम्हें नंबर फॉर्मेटिंग करि परिबो। आजिरो क्लास एठारे शेष हला। तुम्हें समस्ते तुम्हारा स्प्रेडशीट रो फाइल को बंद करो एवं तुम्हारे कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें समस्ते स्टैंडर्ड टूल बार एवं फॉर्मेटिंग टूल बार रो ऑप्शन गुड़िक विषय रे सिखिलो। तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार रो ऑप्शन गुड़िक सिखिलो जेमिति कि न्यू ओपन सेव प्रिंट फाइल डायरेक्टली PDF, नेविगेटर, डाटा सोर्सेस इत्यादि विषय सिखिल एवं फॉर्मेटिंग टूल बार रो ऑप्शन जेमिति कि नंबर फॉर्मेटिंग इत्यादि रो व्यवहार विषय सिखिल। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।